बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम टू माय चैनल मर्दों के लिए प्याज किस कदर फ़ायदा मंद है मर्द अपनी कुत बढ़ाने के लिए तरह तरह के तरीके आज़माते हैं और कुछ मर्द तो इंग्लिश अद्वियात का इस्तेमाल भी करते हैं जिनका वक्ती तौर पर तो फ़ायदा होता है लेकिन असल में ऐसी अद्वियात इंसानी जिसम के लिए कई बीमारियों का बास भी बन जाती हैं तो ऐसी अद्वियात से जितना परहेज़ किया जाए उतना ही बेहतर है और कुत बढ़ाने के लिए कुदरती तरीक़ों और ख़ुराक का इस्तेमाल किया जाए तो इसके दरीना नतज हासिल होते हैं इन्हीं कुदरती तरीक़ों में से आज मैं बात करूँगी कुत बा को बढ़ाने के लिए प्याज के इस्तेमाल की कुत बा को बढ़ाने के लिए प्याज इंतहाई फ़ायदा मंद है प्याज ऐसी चीज़ है जिसके कोई भी नुकसान नहीं हैं बल्कि ये बा बढ़ाने में इंतहाई मुफीद साबित होता है लेकिन इसे दिन में किस वक्त खाना चाहिए क्या ये फायद के ये फ़ायदा दे क्योंकि अगर ये दिन में किसी गलत वक्त खा लिया जाए तो ये फ़ायदे के बजाय नुकसान भी पहुँचा सकता है बा को बढ़ाने के लिए प्याज का इस्तेमाल दोपहर के खाने के साथ करना चाहिए और अगर इसका बाकायदगी से इस्तेमाल किया जाए तो मर्दों को किसी भी किस्म की अद्वियात का सहारा नहीं लेना पड़ेगा और इस दवाज़े ज़िंदगी में किसी किस्म की शर्मिंदगी भी नहीं उठानी पड़ेगी कुछ ऐसे औकात भी हैं जिनमें अगर प्याज का इस्तेमाल कर लिया जाए तो यह सेहत के लिए इंतहाई मुजर है प्याज को सुबह या शाम के वक्त में बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर इन औकात में इसका इस्तेमाल किया जाएगा तो ये कुत बा को मजीद कम कर देगा और शाम के वक्त में प्याज का खाना तो मर्दों के लिए इंतहाई ख़तरनाक है लिहाजा रात के खाने में इसे हाथ भी मत लगाएं उम्मीद करती हूँ कि वीडियो क्लिप से फ़ायदा होगा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अल्लाह हाफिज़